السلام علیکم ٹو مائی آل فرینڈس، ہمارا لاسٹ لیسن ہے یہ فارمولاز وغیرہ کا. اس کے بعد آپ نے نمبرنگ میں تو دیکھا ہوگا کہ دو لیسن اور بھی ہیں اکاؤنٹنگ سیکشن کے. وہ میں اکاؤنٹنگ سیکشن کے جو لیسن ہیں وہ میں نے بنا تو پہلے دیے ہیں، لیکن نمبرنگ کے حساب سے میں سب سے اینڈ میں رکھ دوں گا. تو میں اس بات پہ معذرت کرتا ہوں کہ میں نے اس پورے کورس میں چار لیسنس جو ہیں وہ 2013 ایکسل میں نہیں بنائے، بلکہ ان کے لیے میں نے 2010 جو ہیں ایکسل 2010 میں بنا دیے. اور جبکہ میں نے آپ نے خریدا یہ کورس ایکسل 2013 کے نام سے، تو چار اس میں جو ہیں وہ ایکسل 2010 کے تھے، اس کے لیے معذرت. اور آپ جو ہے ہمیں اپنی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کریے گا کہ آپ کو یہ کورس کیسا لگا، اچھا لگا یا برا لگا. اگر برا لگا تو وجہ بتائیے گا، ہم انشاءاللہ اپنی ان غلطیوں کو سدھارنے کی بھرپور کوشش کریں گے. اور اپنے اگر اچھا لگا تو اپنے دوستوں کو بھی یہ کورس لینے کی جو ہے وہ رائے دیجیے گا. اور ہمارا فیس بک پیج ضرور لائک کریے گا. ہمارے اگلے کورسز جو آئیں گے ان تاکہ آپ جو ہے اپ ڈیٹ رہیں، ان کی خبر آپ کو ملتی رہے. ہمارے فیس بک پیج کے تھرو ہی ہم آپ تک وہ خبر بھی پہنچائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو اب یہاں لینتھ تک ہم نے پڑھ لیا تھا، اس کے آگے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں. اس کے آگے ہے لک اپ. لک اپ پہلے ہو چکا تھا، لیکن لک اپ میں ایک چیز جو ہے وہ رہ گئی تھی، اس وجہ سے میں دوبارہ اسٹارٹ کر رہا ہوں. تو ایک یہ جو چھوٹی سی چیز لک اپ میں رہ گئی تھی وہ میں یہاں پہ دوبارہ وہ کر دیتا ہوں. رہ کیا گئی تھی کہ نوٹ تو میں نے خیر اس میں بھی کروا دیا تھا پہلے والے میں بھی، کہ اس کو کرنے سے پہلے جو ہے یہ کرنا ضروری ہے کہ اے ٹو زیڈ سالٹ کر لیں اسینڈنگ ٹو ڈسینڈنگ آرڈر، تب جا کے آپ کی لک اپ ویلیو صحیح آئے گی، ٹھیک ہے؟ وہ ہوم میں جا کے میں نے بتایا بھی تھا، یہاں پہ جا کے آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم بڑھتے ہیں کہ رہ کیا گیا تھا. ایکول ٹو لک اپ، یہ جو اوپر والی سینٹیکس یہاں پہ اس کے دو شو ہو رہا ہے، ایک نیچے ارے والا سینٹیکس یہ والا، اور یہ تو ہو گیا تھا، یہ جو ہے وہ رہ گیا تھا لک اپ ویکٹر والا. تو اب آپ کے پاس ڈیٹا ہے تین کالمس پر مشتمل. ارے والے میں ڈیٹا آپ کے پاس دو کالمس پر مشتمل تھا، ایک اور دو. اگر آپ کا ڈیٹا تین کالمس پر مشتمل ہو، ایک دو تین، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کو اس کالم میں سے لک اپ ویلیو چاہیے، تو اس کے لیے آپ کیا کریں گے؟ اس کے لیے یہ لک اپ ویکٹر والا جو سینٹیکس ہے یہ کام آئے گا. کیسے؟ اب میں نے لک اپ ویلیو، سب سے پہلے تو وہی ہوگا کہ آپ کو کیا لک اپ کرنا ہے. میں کہتا ہوں کہ بھائی میں یہاں پہ جو بھی لکھوں وہ ڈھونڈ کے لے آنا، بھائی مجھے یہاں پہ جو بھی لکھنا ہے، بلکہ یہاں پہ نہیں، یہاں پہ میں فارمولا لگاتا ہوں اور یہاں پہ جو ہے وہ لے کے آ جانا. ایکول ٹو لک اپ، لک اپ ویلیو یہاں پہ جو بھی لکھوں وہ لے کے آ جانا، کاما. اب یہ لک اپ ویکٹر، یہ ہے ہمارا لک اپ ویکٹر، یعنی کہ لک اپ ارے اور لک اپ ویکٹر دونوں ایک ہی چیز ہیں، ٹھیک ہے؟ کاما. اب یہاں پہ تیسرا آپشن آ رہا ہے ریزلٹ ویکٹر، کہ آپ کو اس والے کالم میں سے ڈھونڈ کے لانی ہے چیز یا اس والے کالم میں سے ڈھونڈ کے لانی ہے چیز. میں کہتا ہوں مجھے کوانٹیٹی سولڈ والے کالم میں سے ڈھونڈ کے لے کے آؤ چیز. یہ میں نے سلیکٹ کیا کوانٹیٹی سولڈ والا کالم اور بریکٹ کلوز کر کے انٹر کر دیا. تو یہاں پہ این اے ناٹ اویلیبل، کیوں؟ یہاں پہ میں نے کچھ لکھا ہوا ہی نہیں ہے. یہاں پہ میں لکھوں انک بریک اور انٹر کروں تو یہ لے کے آ گیا 10، انک کے سامنے 10. اور یہاں پہ اگر میں لکھوں پین انٹر کروں تو پین کے سامنے 70، پین 70. لیکن اسٹارٹ کرنے سے پہلے اے ٹو زیڈ اس کو سارٹ ضرور کریے گا اسینڈنگ ٹو ڈسینڈنگ آرڈر. اپنے بڑھتے ہیں نیکسٹ فارمولے کی جانب، جو کہ ہے مڈ لیفٹ اینڈ رائٹ، تین فارمولے ہیں. تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں. لیفٹ سب سے پہلے کیا کرتا ہے کہ ایکول ٹو ایل ای ایف ٹی بریکٹ اوپن نمبر، ہم او سوری نمبر آف کیریکٹرز اور ٹیکسٹ. میں کہتا ہوں یہ والا ٹیکسٹ جو ہے مجھے چاہیے. ابھی میں آپ کو ساتھ ساتھ سمجھاؤں گا تو تب آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ کیا کرتا ہے. یہ ٹیکسٹ میں نے جو ہے سلیکٹ کر لیا، اس باکس کے اندر جو بھی لکھا ہوا ہے وہ میں نے سلیکٹ کیا، کاما.
ये कह रहा है नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, यानी कि आपको कितने कैरेक्टर्स। मैं कहता हूँ कि भाई मेरा ये जो गुड लिखा हुआ है, इसमें लेफ्ट वाला हिस्सा जो है, दो जो हिस्से हैं जी ओ वो रह जाएं और ओ डी जो है वो हट जाएं। इस इन फॉर्मूलाज की जो नेचर है वो रिप्लेस वाले फार्मूला की नेचर है। जैसा वो रिप्लेस वाला फार्मूला था वैसे ही ये भी फार्मूले हैं, उससे मिलते जुलते हैं। ठीक है, तो अब मैं नंबर ऑफ कैरेक्टर कहूँ 2, क्योंकि यहाँ पे 4 है ना कैरेक्टर्स, जी ओ ओ डी, 4 हमारे पास कैरेक्टर्स हैं। तो लेफ्ट में से 2 जो है वो लेके आ जाए, तो क्योंकि ये फार्मूला लेफ्ट का है तो मैंने यहाँ पे 2 लिखा और मैं ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दूँ, तो लेफ्ट वाले जो 2 कैरेक्टर थे वो रह गए, बाकी सब स्किप कर गया। अब मैं इसको ही ड्रैग कर दूँ नीचे तक, तो क्योंकि इस फॉर्मूले के अंदर ही मैंने जो है 2 ही लिखा था, तो ये सबके लेफ्ट वाले 2 चीज़ें, 2 हिस्से लेकर आ रहा है। यहाँ पे सी ओ इसने लेफ्ट से 2 2 लेके आ गया, यहाँ पे F2 से अगर मैं वो कर दूँ, एडिट मोड में आ जाऊँ, यहाँ पे 2 की बजाय मैं कर दूँ 6 और एंटर कर दूँ, तो शुरू के जो 6 हिस्से थे लेफ्ट वाले वो रह गए, बाकी सब कट गया। और ये है मिड, यानी कि मिडल बीच में से आपको कौन से वाले लेटर्स छोड़ने हैं। लेफ्ट वाला भी हट जाएगा, राइट वाला भी हट जाएगा, बीच में से आप जो भी सेलेक्ट करेंगे नंबर ऑफ कैरेक्टर्स इसको देंगे वो रह जाएंगे बस। इक्वल टू MID मिड ब्रैकेट ओपन, गुड में मैं कहता हूँ मिडल में से मुझे 2 चाहिए, तो मैंने गुड वाले सेल को सेलेक्ट किया, कॉमा 2 लिखा। अच्छा, ये स्टार्ट नंबर, इसमें एक और फंक्शन भी है स्टार्ट नंबर, उसमें ये नहीं था स्टार्ट नंबर वाला, क्योंकि ये मिडल है तो ये कहता है कि स्टार्ट कहाँ से करें, जैसे रिप्लेस वाले में फंक्शन था ये स्टार्ट नंबर वाला, इसी तरह गुड वाले इसमें मिड वाले में भी है। तो स्टार्ट मुझे करना है 0 से, स्टार्ट नंबर, क्योंकि 0 का जो नंबर है वो 2 है, तो यहाँ पे मैंने 2 लिखा कॉमा। अब ये कह रहा है नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, कितने आपको जो है वो कैरेक्टर्स छोड़ने हैं। मैं यहाँ पे कह रूँ 2 लिखूँ, मैं कहता हूँ कि मुझे सिर्फ ये ओ चाहिए बस, डी को भी हटा दो जी को भी हटा दो, तो यहाँ पे मैंने 2 लिखा, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दिया, तो खाली जो क्या रह गया डबल ओ रह गया। अब मैं सब पे कर दूँ इसको अप्लाई, तो बीच वाले शुरू के छोड़ के जो दूसरे नंबर से स्टार्ट हो रहे हैं वो ये स्टार्ट करके 2 2 लेके आ रहा है। यहाँ पे 1 आया क्योंकि यहाँ पे टोटल ही 2 हैं, शुरू का फर्स्ट और बाद में उसके सेकंड, थर्ड तो कोई है ही नहीं। अब जैसे कि मैं यहाँ पे इसमें एडिट करूँ, एडिट करके मैं 2 की बजाय कर दूँ यहाँ पे 6 और एंटर कर दूँ, तो ये ओ से चला स्टार्ट किया इसने और ई तक जो है वो लेके आ गया, बीच बीच वाला हिस्सा। शुरू का सी खा गया, एंड का NATE खा गया, और राइट का वो हिसाब किताब है जो लेफ़्ट का है। लेफ़्ट वाला लेफ़्ट से जो है वो हिस्सा जो है छोड़ के बाकी सब खा जाता है, और राइट वाला जो हिस्सा है ये राइट वाले हिस्से को छोड़ के बाकी सब लेफ़्ट में जो भी आएगा वो खा जाएगा, स्किप कर जाएगा, रिमूव कर देगा। अब मैं इक्वल टू RIGHT राइट ब्रैकेट ओपन, टेक्स्ट ये वाला टेक्स्ट है, कॉमा नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, मैं कहूँ कि राइट से 2 खा जाओ भाई, 2, ओ सॉरी, राइट के 2 रहने दो, लेफ्ट के 2 खा जाओ, और ब्रैकेट क्लोज किया मैंने, एंटर किया, ओ डी रह गया। अब मैं इसी को सबके ऊपर अप्लाई करूँ, तो ये TE एंड के 2 बच गए, राइट वाले हिस्से के 2 बच गए, बाकी सब खा गया। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट लेस फॉर्मूले की जानेब। अब है हमारा 15 16 17 फार्मूला, ये क्या है अपर लोअर और प्रॉपर। अब ये जो टेक्स्ट है, हमारे पास 3 तरह के टेक्स्ट लिखे हुए हैं, ये है प्रॉपर केस, ये है लोअर केस, ये है अपर केस। मैं चाहूँ सबको अपर केस में लेके आना है, तो मैं अपर का फार्मूला यूज़ कर लूँगा, इक्वल टू अपर ब्रैकेट ओपन, टेक्स्ट को सेलेक्ट किया, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दिया, तो ये देखें टेक्स्ट मेरा जो है वो थैंक्स जो है वो अपर केस में आ गया।
फेसबुक क्योंकि पहले से ही अपर केस में था तो वो अपर केस में ही रहेगा, ये लोअर केस भी अपर केस में आ गया और ये प्रॉपर केस भी अपर केस में हो गया। अब सबको मैं चाहता हूँ कि लोअर केस में हो जाएं, इक्वल टू LOW लोअर ब्रैकेट ओपन, टेक्स्ट को अब मैं ये वाले को सेलेक्ट कर दूँ अगर, ब्रैकेट क्लोज़ कर दूँ, एंटर करूँ, तो ये देखें थैंक्स हमारा लोअर केस में चला गया, फेसबुक वेलकम, ये तीनों टैग्स हमारे लोअर केस में चले गए। अब मैं प्रॉपर पे अप्लाई करूँ, इक्वल टू प्रॉपर ब्रैकेट ओपन ये वाले पे अप्लाई कर दूँ तो इसको ये प्रॉपर केस में लेके आ जाएगा, ब्रैकेट क्लोज़ करके एंटर, ये हमारा तीनों टैग्स प्रॉपर केस में आ गए। ठीक है, अब बढ़ते हैं अपने अगले फार्मूलाज की जानिब। ये है हमारा 18वां, 19वां, 20वां और 21वां फार्मूला। इज टेक्स्ट, इज नॉन टेक्स्ट, इज नंबर, इज फार्मूला। इज टेक्स्ट ये क्या करता है, इक्वल टू इज टेक्स्ट ब्रैकेट ओपन, यहाँ पे अगर इस सेल में अगर टेक्स्ट हुआ तो ये कहेगा ट्रू, अगर टेक्स्ट टेक्स्ट की बजाय कोई नंबर हुआ या सेल ही ब्लैंक हुआ, खाली हुआ, तो ये कहेगा फॉल्स। ट्रू क्योंकि यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है। अब सब पे अप्लाई कर दूँ नीचे तक, तो ये देखें यहाँ पे फॉल्स क्योंकि यहाँ पे नंबर है, यहाँ पे ट्रू, यहाँ पे क्योंकि हमने कंकैटिनेट का फॉर्मूला लगाया हुआ है, यहाँ भी कंकैटिनेट का फॉर्मूला लगाया हुआ है। अब मैं इसको नीचे तक ड्रैग कर दूँ तो यहाँ पे फॉल्स, क्यों, यहाँ पे कोई टेक्स्ट है ही नहीं है, कंकैटिनेट का फॉर्मूला हिडन है लेकिन लगा हुआ है, तो इस वजह से इसने यहाँ पे भी ट्रू कर दिया कि टेक्स्ट यहाँ पे मौजूद है। और ये सिंबल्स, डॉलर का साइन, परसेंटेज का साइन, ये भी इसके हिसाब से टेक्स्ट की कैटेगरी में आते हैं, तो इस वजह से ट्रू कह रहा है। और यहाँ पे नंबर में फॉल, यहाँ पे ब्लैंक है, कोई फार्मूला नहीं लगा हुआ, तो इस वजह से फॉल्स। अब आता है इज़ नॉन टेक्स्ट, जहाँ टेक्स्ट होगा ये हमें ये बताता है कि कहाँ पे टेक्स्ट है कहाँ पे टेक्स्ट नहीं है। जैसे मैं इक्वल टू इज़ नॉन टेक्स्ट ब्रैकेट ओपन, ये मैंने सेलेक्ट किया, ब्रैकेट क्लोज, एंटर कर दिया, फॉल्स। ये कह रहा है यहाँ पे टेक्स्ट है तो इस वजह से फॉल्स कह रहा है। इस टेक्स्ट का मतलब क्या है, लफ्जी मायने इस टेक्स्ट के हैं टेक्स्ट है, जहाँ टेक्स्ट होगा वहाँ ट्रू देगा, जहाँ टेक्स्ट नहीं होगा वहाँ फॉल्स दे देगा। ठीक है, और इस नॉन टेक्स्ट के मतलब क्या है कि टेक्स्ट नहीं है, यहाँ पे हमने सेलेक्ट किया तो इसने कहा फॉल्स, क्यों, क्योंकि टेक्स्ट वहाँ पे है, इस वजह से ये कह रहा है फॉल्स। अब मैं सब पे ही अप्लाई कर दूँ तो यहाँ पे इसने ट्रू दिया, क्यों, क्योंकि यहाँ पे नंबर्स हैं, तो इस वजह से नंबर्स टेक्स्ट तो नहीं है ना, तो इस वजह से इसने ट्रू दे दिया। यहाँ पे फॉल्स क्योंकि यहाँ पे टेक्स्ट है, फॉर्मूला हमारा लगा हुआ है, टेक्स्ट में आ रहा है वो, इसने काउंट किया है उसको भी। और इस नंबर, जहाँ पे नंबर होंगे, इस नंबर का लफ्जी मतलब क्या कि नंबर है, जहाँ पे नंबर होंगे वहाँ ट्रू देगा, जहाँ पे नंबर नहीं होंगे वहाँ फॉल्स दे देगा। इक्वल टू इज नंबर ब्रैकेट ओपन, ये मैंने सेलेक्ट किया, इसमें क्योंकि नंबर नहीं है, थैंक्स लिखा हुआ है, तो ये यहाँ पे फॉल्स दे देगा, एंटर फॉल्स। अब मैं सब पे अप्लाई कर दूँ तो देखें खाली जगह इसने फॉल्स कर दिया, क्योंकि यहाँ पे खाली है, कुछ भी है नहीं है, और बाकी ये भी इसने फॉल्स कर दिया क्योंकि यहाँ पे नंबर नहीं है, और जहाँ पे नंबर है वहाँ पे ये ट्रू कर रहा है, और जबकि इज़ नॉन टेक्स वाला यहाँ पे खाली में भी ट्रू दे रहा है क्योंकि यहाँ पे टेक्स नहीं है। और इज़ फार्मूला क्या करता है, जहाँ पे फार्मूला लगा हो वहाँ शो करता है कि यहाँ पे फार्मूला है। इस फार्मूला का लफ्ज़ी मतलब क्या कि फार्मूला है, जहाँ फार्मूला होगा वहाँ पे ये कहेगा ट्रू, जहाँ पे फार्मूला नहीं होगा वहाँ पे कहेगा फॉल्स। इक्वल टू इज़ फार्मूला ब्रैकेट ओपन, ये रहा रेफरेंस, ब्रैकेट क्लोज, एंटर, फॉल्स, क्योंकि यहाँ पे फार्मूला नहीं है, जहाँ फार्मूला होगा वहाँ ये कहेगा हाँ भाई यहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है। सिर्फ दो जगहों पे इसने कहा ट्रू, एक ये क्योंकि यहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है कनकेटिनेट का, तो इस वजह से ये कह रहा है ट्रू, और एक ये यहाँ पे भी कनकेटिनेट का फार्मूला लगा हुआ है, तो इस वजह से ये कह रहा है ट्रू। पढ़ते हैं अपने अगले फार्मूलाज की जानिब। हमारा है
22, 23 और 24 आगे है क्या? हाँ आगे भी है, इज ऑड 26 है। अच्छा जी, लोअर केस प्रॉपर केस ये तो हो गया ना अभी अभी। ये हुआ तो है, ये रहा ना लोअर केस अपर केस प्रॉपर केस। लोअर केस ये दोबारा से, अच्छा वो हो गया। तो हमारे सिर्फ रह गए दो फॉर्मूले यहाँ, यानी कि यहाँ तक थे 21, 21 के बाद दो हम प्लस करेंगे तो 23। कहाँ गया भाई, ये रहा इज ऑड। जहाँ पे ऑड नंबर होगा वहाँ पे ये कहेगा ट्रू, जहाँ पे इवन नंबर होगा वहाँ पे ये कहेगा फॉल्स। इज ऑड का, इज ऑड का लफ्जी मतलब क्या है, यानी कि ऑड नंबर है, और इज इवन का लफ्जी मतलब क्या, यानी कि इवन नंबर है। सिंपल, इक्वल टू इज ऑड ब्रैकेट ओपन, ये मैंने नंबर सेलेक्ट किया, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दूँ, ये कह रहा है ट्रू क्योंकि यहाँ पे ऑड नंबर है। अब मैं इसको नीचे तक ड्रैग कर दूँ, यहाँ पे लेके आया फॉल्स क्योंकि ये इवन नंबर है। ऑड ट्रू इवन फॉल्स, अब यहाँ पे इवन करूँ इक्वल टू इज इवन ब्रैकेट ओपन, नंबर सेलेक्ट किया ब्रैकेट क्लोज एंटर, ये कह रहा है फॉल्स। नहीं भाई ये इवन नंबर नहीं है, ये ऑड नंबर है, तो इस वजह से इसने फॉल्स कर दिया। और ये नीचे तक ड्रैग किया मैंने, और जो है ये इवन को, इवन वाला फार्मूला ऑड को कहता है फॉल्स, ऑड वाला फार्मूला इवन को कहता है फॉल्स। ठीक है भाई, यहाँ पे एंड में खाली है ब्रैकेट, कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पे ऑड जो है वो फॉल्स शो कर रहा है और इवन जो है वो ट्रू शो कर रहा है। अब पता नहीं ये क्यों कर रहा है, क्योंकि डब्बा तो खाली है। बहरहाल उम्मीद है कि आपको हमारा कोर्स पसंद आया होगा, मिलते हैं अपने नेक्स्ट कोर्स में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अच्छा एक और बात, अगर इन फ्यूचर मुझे लगा कि इस कोर्स में कुछ मज़ीद इजाफ़ा करना है तो इंशाल्लाह मैं ज़रूर करूँगा। और आप अगर अप टू डेट रहना चाहते हैं तो हमारा FB का पेज लाइक कर दें, क्योंकि हमारी हर अपडेट इंशाल्लाह वहीं से आएगी, आप तक पहुँचेगी। और हमें फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा ताकि हम अपनी गलतियों का सुधार के मज़ीद जो है अच्छे अच्छे कोर्स बना सकें आपके लिए, और अपने फ्रेंड्स को भी। अगर आपको ये कोर्स अच्छा लगा तो ज़रूर बताइएगा, खरीदे ना खरीदे वो उनकी मर्ज़ी है, खैर आप ज़रूर बता दीजिएगा अगर आपको अच्छा लगे तो। सही है, मिलते हैं अपने नेक्स्ट कोर्स में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। और गलतियाँ अगर कोई हो गई हो, कोई गलत चीज़ समझ ना आई हो तो दोबारा पूछ लीजिएगा, गलतियाँ हो गई हो तो माफ़ कर दीजिएगा। सही है भाई, अल्लाह हाफिज़।